रखा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं इदा बुझियत जनाज़ा तो फातमल हरिजाल अला अनाक़िहिम, जब नहला दिया जाता है, तसव्वुर कीजिए हमें नहलाया जा रहा है, हमारे जिस्म को पलटा जा रहा है, हमें कफन के अंदर लपेट दिया गया है, हमारी लाश को देखकर हमारे इज्जत हो रहे हैं। ऐसे आलम में हमारा भाई क्या कह रहा होता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं फ़इन कान सालिहा क़ालत क़द्दिऊनी, अगर वो मैयत नेक होती है, वो मैयत चीखती है, चिल्लाती है, अपने वसा से इल्तिमास करती है, ऐ मेरे घर के लोगों मुझे जल्दी ले चलो, मुझे कब्रिस्तान जल्दी ले चलो, मुझे मेरी जन्नत दिख रही है, मुझे कब्र के अंदर मेरी नेमतें दिख रही हैं, मुझे जल्दी ले चलो। लेकिन अगर वह इनकार गैर सालिहा, लेकिन अगर बुरा है, शराबी है, ज़ानी है, बेनमाजी है, आसिया फरमाबरदार है, वो इंसान की कैफियत क्या होती है? इंसान कहता है क़ालत या वैलहा ऐन तज़हबून बिहा, ऐ मेरे रिश्तेदारों कहां ले जा रहे हो मुझे? कहां मुझे ले जा रहे हो? जिस जगह ले जा रहे हो बड़ा वसनाक मरहला है, मैं अपने सामने उस कब्र की तारीकी को देख रहा हूं, मैं कब्र के अंदर जानवर देख रहा हूं, मैं कब्र के अंदर सांप और बिच्छू को देख रहा हूं, कहां ले जा रहे हो मुझे? मत ले जाओ उस जगह पर। बोलता है लेकिन हम और आप सुनते नहीं।